सवाल जवाब की रोशनी में अहम अहकाम मसायलोकाम आजिए इसका पैंतालीसवां सिलसिला है नाबालिग बच्चे से पैसे लेना या उससे पैसे लेकर बाँट देना या हती के नाबालिग बच्चे के पैसे सदका करना कैसा है नाबालिग बच्चे की मिलकियत में जो चीज़ हो चाहे वो पैसे हों या कोई चीज़ हो वो उसी की मिलकियत है और वो उसी के लिए है उसके पैसे ना ले सकते हैं ना लेकर किसी और को दे सकते हैं हती के उसी के बहन भाइयों को भी नहीं दे सकते जो चीज़ नाबालिग बच्चे की मिलकियत हो गई अब वो उसी की रहेगी उसके पैसों से सदका भी नहीं कर सकते उसकी तरफ से कोई शख्स उसके पैसों को सदका खैरात भी नहीं कर सकता ये मसाला जहन में रखिए बहुत से लोग ऐसे होते हैं कि घरों में बच्चे होते हैं बसा अवत कोई आया गया मेहमान उनको पैसे दे जाता है सौ पचास रुपये पकड़ा दिए तो बसात वालदा या वालद वो पैसे रख कर खर्च कर देते हैं कि वो जो पैसे हैं जो उस नाबालिग बच्चे को पैसे दिए गए वो उसी पर ख़र्च करने होंगे और उसके पैसे और बच्चों को भी नहीं दे सकते बसाओात तो उससे बच्चों से पैसे लेकर बच्चों में ही बांट दिए जाते हैं मिसाल के तौर पर कोई देकर गया सौ रुपये अब उसको दिए उसने अब बाकी दूसरे दो तीन बच्चे और थे उनको कुछ नहीं दिया तो क्या करते हैं कि फिर उससे लेकर बीस बीस तीस रुपये बराबर बराबर दूसरे बच्चों में बांट देते हैं ऐसा भी नहीं कर सकते ये हुक्म है नाबालिग के जो पैसे हैं वो अकेला ही उसका मालिक है अब उसकी रकम को उसकी उसके बग़ैर किसी और जगह खर्च या बांट नहीं सकते ये भी सवाल किया गया एक शेर पढ़ा जाता है मुर्शिद दा दीदार वे बाहू मेनू लख करोड़ा हजा हो इससे क्या मुराद है और क्या मुर्शिद का दीदार हज हो सकता है इसका जवाब यह है अव्वल याद रखिए कि लफ्ज़ इसमें मुर्शिद है बस औकात पढ़ने वाले इसको पढ़ते हैं मुर्शद दा दीदार वे बाहू तो मुर्शद नहीं बल्कि मुर्शिद है पहली बात दूसरी बात ये कि ये शेर है सुल्तान हकबाहू रहमतल ताल का जो अल्लाह के बहुत बड़े बली हैं उन्होंने ये शेर अपने मुर्शद के दीदार से मुतक़ कहा और उन्होंने इस मनकबत में ये भी कहा है कि लो लो मुड चश्मा हो वे इस तरह के अल्फाज के मेरा जिसम का रुआ रुआ ये आँख बन जाए और हर आँख से फिर मैं अपने मुर्शद का दीदार करूँ और फिर कहते हैं कि मेरे मुर्शिद का अगर मुझे दीदार हो तो उसका वो दीदार मेरे लिए लाखों करोड़ों हजों की तरह है हज की तरह है तो अवली के वली का शेर है और चूँकि इसमें तावील मुमकिन है ज़ाहिर सी बात है कि किसी का दीदार फ़र्ज इबादत की तो जगह नहीं ले सकता ये तो तय है यानी अगर कोई कहे कि भाई मैं फिर मुर्शिद का दीदार कर लूँ मुझे हज की ज़रूरत ही नहीं ऐसा नहीं हो सकता जो हज इबादत फ़र्ज़ है वो तो फ़र्ज ही रहेगी ऐसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वालिदैन के दीदार पर भी वालिदा के दीदार पर भी हज मकबूल के सवाब की बशारत सुनाई है तो इस तरह कोई कहे कि बस मेरे ऊपर हज फर्ज है तो मैं अपने माँ बाप का दीदार कर लूँ तो मेरा हज फर्जा हो गया ऐसा नहीं हो सकता याद रखिए कि ये फ़जीलत के अतबार से और अपने मुर्शद की मोहब्बत में कहा गया शेर है तो इसकी तावील वलमायूं करते हैं कि गोया अल्लाह रबालमीन के नेक बंदे का दीदार कि जिस तरह अल्लाह के घर की इबादत सवाब है क्योंकि हज का माना ही ज्यारत करना है लफ्ज़ हज का मतलब ही है जियारत करना तो लोग काबे की ज्यारत करते हैं तो उनको स्वाब मिलता है ऐसे ही वालदेन के लिए भी जो बशारत दी गई कि वालदेन को जो शख्स देखे प्यार की नज़र से अल्लाह तो तज मकबूल का स्वापता फ़रमाता है वो भी इसलिए कि अल्लाह रबालमी ने उनकी ताजीम का हुक्म दिया है तो इस तरह मुर्शद भी जो कि अच्छे रास्ते पर चलाने वाला होता है और वो अल्लाह का एक नेक बंदा होता है और ऐसा नेक बंदा होता है कि जिनके मुरीद होते हैं उन मुरीदीन कि उससे ऐसी अकीदत होती है कि वो उसको अपने लिए अल्लाह का मकबूल तरीन बंदा शुमार करते हैं तो इस नेक बंदे की हैसियत से उसका दीदार करना यकीन अच्छी नीत से अगर किया जाए तो अल्लाह ताल से सवाब की उम्मीद की जा सकती है तो इस तौर पर इस शेर की ओलमा ने तावी की है कि उन्होंने जो है वो हरगिज़ ये मुराद नहीं लिया कि मैं फ़र्ज़ इबादत से बेहतर जो है वो मुर्शद का दीदार पाता हूँ बल्कि मुराद ये कि जिस तरह अल्लाह के घर की इबादत एक वाब का काम है ऐसे ही अल्लाह के नेक बंदे का दीदार भी ब का काम है कि माले तजारत से अगर कोई शख्स जकवात अदा करना चाहे तो फिर वो जकवात कैसे अदा करे बस अवात उसको पता नहीं होता कि मेरा जो तजारत में जो मेरा कारोबार में माल चल रहा है वो कितना है तो फिर उसकी जकवात किस तरह अदा की जाए इसका जवाब यह है याद रखिए कि अगरचे उसको अगरचे उसको एकोरेट फिगर तो नहीं पता होता ना कि इतना जो है वो मेरा माल माल तजारत है लेकिन कम अज़ कम उसको अंदाज़ा ज़रूर होता है कि इतना तो होगा गालिब अंदाजा लगाए जैसे हर एक को पता है कि भाई इस वक्त मेरी जेब में कोई ये कहेगा कि भाई मेरी जेब में एक लाख रुपये होगा क्यों क्योंकि उसको पता है कि नहीं होगा अभी एक लाख रुपये उसको अंदाजा होगा हाँ दो चार सौ रुपये होंगे दो चार हज़ार रुपये होंगे पाँच हज़ार होंगे इससे ज़्यादा हर एक को अपनी जेब का अंदाजा है ऐसे उसको अपने घर का भी अंदाजा होता है कि मेरे घर कि कि में कितना माल रखा होगा ऐसे उसको अपने कारोबार का भी अंदाजा होता है कि मेरा कारोबार में कितना माल जो है वो रोलिंग पर है कितना ऐसा मार्केट में मेरा माल है कितना मैंने लेना है कितना मैंने देना है तो यूँ जो है वो अपने माल का माल तजारत का अंदाजा लगाए जैसे किसी की परचून की दुकान है तो उसको पता होता है कि मेरी परचून की करयानी की दुकान में इतना माल स्टॉक है इतना मेरी दुकान में माल होगा तो यूँ ही हर एक को अपने कारोबार का पता होता है तो यूँ वो गालिब गुमान रखते हुए अंदाज़ा लगाए कि इतना माल जो है वो मेरा बाकी है और इतना माल जो है वो मेरे पास स्टॉक है तो यूँ जो है वो गालिब गुमान का अंदाज़ा लगा कर और फिर वो उतने माल की ज़क़ात अदा करे लेकिन इसमें हरगिज़ ये ना करे कि वो कम लगाए कोशिश ये करे कि ज़्यादा ना सही तो कम अज़ कम उतना कि वो पूरा पूरा उसकी ज़क़ात उसके पैसों की उस हिसाब में आ जाए और वो ज़क़ात अदा हो जाए बस अवत ऐसा होता है कि खराश सी लगती है छुरी की धार लग गई या कोई कांटा लग गया या कोई शीशे की नोक लग गई तो बस बसावकात खून निकलता है लेकिन वो खून बहता नहीं है अपनी ही जगह चमक रहा होता है सिर्फ खाल लट जाती है खून बहता नहीं है जिसकी जिस, जिस तरह नस या रग कट जाए और खून बहना शुरू हो जाए टपकना शुरू हो जाए ऐसा नहीं होता बल्कि खून चमकता है तो क्या ऐसी सूरत में वज़ू टूट जाएगा या नहीं इसका जवाब याद रखिए कि वज़ू टूटने के लिए खून का बहना शर्त है खून निकले और निकल कर बहे ऐसी जगह बहे कि जिस जगह का वज़ू में या गुस्ल में धोना फ़र्ज़ है तो अगर ऐसी जगह खून निकल कर बह जाएगा तो फिर जो है वो वज़ू टूट जाएगा तो अगर जो है वो किसी का सिर्फ खून चमका बहा नहीं तो फिर वो वज़ू नहीं टूटेगा और अगर खून जो है वह निकलकर अपनी जगह से बह गया और ऐसी जगह बह गया जिसका वजू और गसल में धोना फर्ज है मिसाल के तौर पर अगर किसी का खून निकला लेकिन वो कान के अंदर निकला और कान के अंदर ही रह गया तो अब चूंकि कान के अंदर का हिस्सा धोना ना वज़ू में फर्ज है और ना गुसल में फर्ज है तो अब भी वज़ू नहीं टूटेगा तो बहना और फिर ऐसी जगह बहना जिस जगह का वज़ू या गसल में धोना फर्ज होता है हो, यानी यानी ज़ाहरी जिसम पर ज़ाहिरी जिसम पर खून अगर बहेगा निकल कर तो फिर वजू टूटेगा वरना नहीं सिर्फ चमकने से वजू नहीं टूटता सजदे में नाक की हड्डी लगाना इसका क्या हुक्म है और सजदे का तरीक़ा बयान किया जाए बहुत अहम सवाल है इस एतबार से लोग बहुत से गफलत का शिकार होते हैं व यूँ कि बसा लोग सिर्फ़ और सिर्फ नाक ज़मीन पर रखते हैं और हल्की सी पेशानी रखते हैं या बसाओत ऐसा होता है कि पेशानी बस जिसको कहते हैं कि रखी तो है जाहिर सी बात है कि रखे बगैर तो सजदा होता भी नहीं है और हो कर भी नहीं सकेगा लेकिन इस तरह रखना कि ज़मीन की सख्ती भी महसूस ना हो और पेशानी ना जमाए तो उलमा लिखते हैं कि पेशानी माथा ये ज़मीन पर जमाना ये फ़र्ज़ है अगर किसी ने इसको जमाया नहीं और सिर्फ जमाने से बरात यही है कि उसको ज़मीन की सख्ती महसूस हो कम अज़ कम ज़मीन की सख्ती पता चले कि हाँ सख्ती है नीचे तो इस तरह हड्डी पेशानी की ये जो जमाना ये फर्ज है ये अगर किसी ने नहीं जमाई फिर तो उसका सजदा ही अदा ना हुआ जब सजदा ही नहीं हुआ तो नमाज भी नहीं हुई रही बात नाक की हड्डी तो बाद सिर्फ और सिर्फ नाक की नोक लगाते हैं और माथा टेक लेते हैं ये पूरी हड्डी जो माथे की नाक समेत है नरम हड्डी तक यानी जैसी बात है बहुत ज़्यादा जोर देने से तो छोटा सा किसी का हिस्सा नाक का यहाँ से दबा हुआ होता है तो वो तो नहीं लग पाता लेकिन कम अज़ कम इतना जोर दे कि पूरी नाक की नरम हड्डी उसकी दब जाए कम अज़ कम तो इसको कहते हैं नाक की हड्डी लगाना तो ये भी वाजिब लिखा है ऊलामा ने अगर ये किसी ने जान बूझ कर नहीं लगाई तो तब भी उसकी नमाज वाजिबिबा रहेगी कि उसकी नमाज़ दोबारा उसको अदा करनी होगी तो इसलिए नाक की हड्डी जमाना साथ साथ ही पेशानी जमाना ये सजदा पूरा करने के लिए कामिल करने के लिए ज़रूरी है सिर्फ नाक की हड्डी से सजदा अदा नहीं होगा और सिर्फ पेशानी अगर कोई लगाएगा तब भी नमाज कामिल नहीं होगी इस मसले को जहन में रखें कि जब भी सजदा करें अच्छी तरीके से नाक की हड्डी दबाएँ और पेशानी को जमाएँ ताकि ज़मीन की सख्ती महसूस हो और आपका सजदा फ़र्ज सजदा अदा हो जाए रमज़ान मुबारक के हवाले से खुशखबरियाँ और मुबारकबादें दी जाती हैं और कहा जाता है कि जिसने सबसे पहले रमज़ान की मुबारकबाद दी खुशखबरी सुनाई तो उस पर जन्नत वाजिब हो जाएगी और हदीस में यह आया है और वो आया है इस तरह से पोस्टर्स बनाए जाते हैं सोशल मीडिया पर बाकायदा मैसेजेस चलाए जाते हैं इस तरह के स्टेटस लगाए जाते हैं तो क्या कोई ऐसी हदीस भी है या नहीं अव्वल तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकायदा खास तौर पर रमज़ान के आमद पर खुतबा इरशाद फरमाया है और साहबा कराम अलिदवान को एक अहमियत के साथ अहतमाम के साथ खुतबा देते हुए शात फरमाया कि तुम्हारे दरमियान वो महीना आने वाला है कि जिसमें अल्लाह रब्लम नफिल का सवाब फ़र्ज के बराबर और फ़र्ज़ का सवाब सत्तर गुना बढ़ा देता है और इस महीने में शयातीन कैद कर दिए जाते हैं तो तुम इस महीने के अंदर अपने रब की ऱा हासिल करो तो यह आपलव वसलम की हदीसी पात जिसके तहत बाज़ाललमा ने लिखा कि आप सल्ह वसलम ने गोया के साहबा आलदवान को रमज़ान के आने की खबर दी तो यह खबर देना एक अलग चीज़ है और मुबारकबाद की रही बात तो ये भीमा से ओलिया से साबित है मुबारकबाद का दरअसल मतलब ये होता है बरकत की दुआ देना बरकत की दुआ कहना जैसे किसी की यहाँ औलाद हुई तो उसको मुबारकबाद देना कि भाई मुबारक हो तुम्हारे हाँ औलाद हुई क्या मतलब तुम्हें अल्लाह ताला बरकत दे इस बच्चे के जरिए ठीक है किसी के घर शादी है तो शादी मुबारक हो क्या मतलब तुम्हारी शादी हो रही है अल्लाह ताला इसमें बरकत अता फरमाए तो इस तरह जब हम इस तरह की चीज़ों की मुबारकबाद देते हैं तो यूँ अल्लाह के इस महीने की कि जिस जिसको अल्लाह के रसूल सल वसम ने इस उम्मत का महीना करार दिया और इसे नज़ुल कुरान का महीना करार दिया गया कुरान करीम में जिसका सबूत मिलता है शाहरुरमलवी यह रमजान वो महीना है अनज़िला फ़ील कुरान जिसमें कुरान नाजिल किया गया है तो कुरान के नाजिल होने का जो महीना मुबारक महीना है यकीन बरकत वाला है तो जब वो बरकत वाला है तो उस महीने के लिए बरकत के दुआ दी जाए तो इसमें क्या हरज है बरकत की दुआ दे सकते हैं मुबारकबाद देने में कोई हरज नहीं है यानी इस नीयत से मुबारकबाद दी जाए कि हम एक दूसरे को मुबारकबाद यानी बरकत की दुआ दे रहे हैं तो यूं तो जो है वो मुबारकबाद दे सकते हैं लेकिन ये कहना कि हदीस में आया है कि अगर किसी ने मुबारकबाद सबसे पहले दी तो वो जन्नती हो गया ऐसी कोई हदीस मेरी नजर से नहीं गुजरी और भी यही कहते हैं कि ऐसी कोई हदीस नहीं है और ये पता होते हुए जानबूझ कर पर झूठ बांधना मन जो मनकमदनारान बूझ कर झूठ बांधे तो वह अपना ठिकाना जहन्नम में बना ले ये उसके लिए वीईद है तो जब पता है कि बयान कर दिया कि ये हदीस नहीं है अब भी अगर कोई जान कर इस तरह से झूठ फैलाता है और माजल्ला झूठी हदीसें सुनाता है तो फिर ऐसा शख्स गुनाहगार भी होगा और वो लाक़ अज़ाब नार भी होगा इसलिए इस तरह की कोई हदीस ना फैलाई जाए वैसे जो है वो मुबारकबाद दी जाए खबर दी जाए लोगों को अहमियत बताई जाए कि ताकि साहब करामवान जिस तरह माहिर रमज़ान की आमद से कबल अहतमाम करते थे लोग अहतमाम कर लें और यूँ रमज़ान की अहमियत उजागर हो जाए माह रमज़ान की आमद आमद है तो इसके लिए कुछ ऐसे काम बता दिए जाएँ कि जिससे हम रमज़ान का अहतराम भी कर लें रमज़ान को अच्छे से गुजारने में कामयाबी हो जाएँ और हम हक़ अदा करने की कोशिश करने वालों में शामिल हो जाए याद रखिए माह रमज़ान मुबारक अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से मुसलमानों के लिए एक तोहफा ऐसा महीना है कि जिसके मुताबिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया तो रिवायतों का खुलासा है कि अगर तुम्हें पता चल जाए कि इस महीने में क्या है तो तुम तमन्ना करो कि सारा साल ही रमज़ान रहे अंदाज़ा लगाइए कि कितना इसमें सवाब होता होगा कि हम तमन्ना करने लग जाएँ कि पूरा साल रमज़ान का महीना रहे यानी सारा साल रोज़े ही रखते रहें और ये बरकतें ये ये हमें इस तरह के औसाफ़ फ़ज़ाइल हमें नसीब होते रहें इसलिए इसकी अहमियत बहुत ज़्यादा है माहिर मुबारक की आमद से कबल जिस तरह साहबा के राम अलमरदवान एहतमाम किया करते थे वो क्या करते थे सबसे पहला काम कि वो खुद को फारग कर लेते थे अपने आप को सारे कामों से लेंदेन कर लिया ख़त्म जो कुछ लाना था ले आए जो कुछ किसी को देना था दे दिया जिससे लेना था ले लिया कैदियों पर सज़ाएं जारी करनी होती थी सज़ाएं जारी कर दी जिसको छोड़ना था छोड़ देते थे अपने आप को सारे कामों से फारिग करके ज़क़ात का हिसाब लगा लेते थे ज़क़ातें दे देते दे थे और फिर अपने आप को सिर्फ अल्लाह की इबादत के लिए फ़ारिग कर लेते थे तैयार कर लेते थे एक तरफ़ हम हैं अगर हम और करें कि हम क्या करते हैं हमारे तो सारे काम जो रमज़ान से पहले हो जाने चाहिए हम वो भी रमज़ान के लिए छोड़ देते हैं मार्केट जाएँगे तो रमज़ान में जाएँगे जहाँ पर अल्लाह की इबादत का महीना है और लोग उस वक्त को जो है वो अहम तरीन वक्त को मार्केटों में ज़ाया कर होते हैं खूब घूम रहे हैं तफरी कर रहे हैं ऐसे ही माहिर रमजान मुबारक खाने पीने का महीना नहीं है माहिर रमानक रखकर अपने आप को भूखा रखकर गरीबों का एहसास करने का महीना है लेकिन अफसोस मुसलमान इस महीने को खाने पीने का महीना समझते हैं पूरे साल जो नहीं खाते जितना नहीं खाते वो और उतना रमजान में खाते हैं तो कोशिश यह की जाए कि उसको खाने पीने का महीना ना समझा जाए इसको रमज़ान को रोजे की तरह रखकर और उसके बाद सहरी में और रफ्तारी में उसकी कसर पूरी ना की जाए बल्कि यह कोशिश की जाए कि इस महीने का मैं यूं लिहाज रखूं कि मुझे भूख का एहसास पूरे महीने रहे सुबह भी खूब खा लिया इफ्तारी में भी खूब खा लिया तो फिर भूख का एहसास कहां रहेगा बहुत ज़्यादा सहरी कर लेंगे तो जाहिर सी बात है दिन में उतनी भूख नहीं लगेगी जितनी लगनी चाहिए क्योंकि रोज़े का मकसद क्या है भूख लगना और भूख लगने का मतलब ये होता है कि बंदे को एहसास हो इतना लागर हो जाता है कि फिर वो गुनाह की भी हिम्मत नहीं पाता और लोग इतनी इतनी सहरी कर कर अगर रोज़ा रखें और उसके अंदर गुनाह की हिम्मत की बात की जाए तो खूब गुनाह करने पर तैयार होते हैं मुँह से एक गालियाँ निकलती हैं अगर रोज़े के दार को भूख लगी हुई हो तो मुझसे उससे बात करने को दिल नहीं करता किसी से तो इस तरह का रोज़ा रखे जिससे उसको भूख का एहसास रहे ये भी रमज़ान का एक आमद का तरीक़ा इसकी इस्तेमाल का तरीका है और इसको अच्छे से गुजारने का तरीका है अपने आप को पहले फारिग कर लें जो कुछ लाना है मार्केट से ले आए जो कुछ किसी से लेना है ले लें देना है दे दें खुद को इबादत के लिए फ़ारिग कर लें एक दूसरा इस महीने को भूख का एहसास करते हुए गुजारने की कोशिश करें कि जिससे हमें अल्लाह की इबादत में ओर आए हमारा नफ़्स कमज़ोर पड़े शैतान तो कैद है नफ़्स कमज़ोर पड़ जाए और हमें गरीबों का एहसास हो तीसरा तरीका इसके अंदर ये भी इख्तियार रखें कि कुरान से अपने आप को जोड़ लें माह रमज़ान नज़ुल कुरान का महीना है कसरत से कुरान की तिलावत करें इतनी तिलावत करें इतनी तिलावत करें कि जिस तरह रसूलुल्लाह रसोल्ला सल्ल वसल्लम खास तौर पर जिस साल आपका विसाल हुआ उस साल आप सल्लल्लाहु आपली वसल्लम ने कुरान करीम का वैसे तो आप हर साल एक मरतबा दौर फरमाते थे उस साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो मरतबा कुरान पाक का दौर फरमाया यानी पूरा कुरान करीम दो मरतबा आपने हज़रत हज़र अलैहि सला वसम को सुनाया कितनी प्यारी बात है तो हमें चाहिए कि हम भी कसरत से कुरान की तिलावत करें तरावी में भी सुने घर में भी पढ़ें और कम अज़ कम कोशिश करें कि हम दो कुरान करीम तो मुकम्मल वत कर लें कुरान से रिश्ता जुड़ जाए चौथा काम यह किया जाए कि माह रमज़ान अल्लाह की रहमतों के नज़ुल का महीना है और जब अल्लाह की रहमतें नाजिल होती हैं तो इस महीने में जब रहमतें उतरती हैं तो अल्लाह पा दुआएं कबूल फरमाता है हर लम्हा कोशिश करें कि अपनी रबा जवाजल की याद में और उससे दुआओं में गुजारने की कोशिश करें तहजुद के वक्त उठें नमाज़ नफिल पढ़ कर दुआएँ करें शहरी का वक्त हो खाने बैठें खाने की दुआ पढ़ें खाने से फारिग हो दुआ पढ़ें रोज़ा रखने लगें दुआ पढ़ें फिर उसके बाद नमाज फ़जर अज़ार कुरान की तिलावत नमाजें दिन में जिस वक्त याद आए दुआ पढ़ें इफ़ार का वक्त हो दुआ पढ़ें घर में दाखिल हों दा पढ़ें घर से निकलें दुआ में दाखिल से बाहर निकलेंगे दौा साथ और आप पर वार ना करने पाए शैतान कैद होगा लेकिन नफ्स के वार जारी रहेंगे तो दुआओं का हथियार तैयार रहेगा तो इन भी वार नहीं कर पाएगा और हम अच्छा रमजान गुजार सकेंगे अल्लाह की इबादत से भरपूर रमजान हम अदा करने में कामयाब हो सकेंगे पांचवा तरीका ये अख्तियार कीजिए रमज़ान सखावत का महीना है कोशिश कीजिए कि इस महीने के अंदर जितना हो सके बांटें अपने पास जमा करने की कोशिश ना करें बल्कि अल्लाह पाक ने आपको जो जितना दिया है उसमें से आप जितना दे सकते हैं जिसको दे सकते हैं दे दें जरूरी नहीं देखें कि गरीब ही होगा तो देंगे अपने किसी रिश्तेदार को दे, दे दें अपने किसी दोस्त को दे दें जो भी आप किसी को बाँट सकते हैं वो बाँटें अल्लाह रब्बुल आलमीन भी इस महीने में बाँटता है देखिए कितना रिस्क बढ़ जाता है अभी रमज़ान आया नहीं है और अभी आप जाकर मार्केट्स में रश देखें माल की जो ज़रूरत है डिमांड है वो दुगनी से दुगनी हो जाती है क्यों अभी रमज़ान आया नहीं है लोगों का रिस्क बढ़ गया पहले ही बढ़ गया तो रमज़ान में भी लोगों का रिस्क बढ़ जाता है बढ़ा दिया जाता है जितना फ्रूट पूरे साल हमारे पेट में नहीं जाता उतना फल फ्रूट हमारे पेट में इस एक महीने में चला जाता है क्या अल्लाह पाक देखिए कितना रिस्क अता फरमाता है तो इसलिए आप जब अल्लाह बांटता है तो आप भी बांटें जितना आप बाटेंगे अल्लाह पाक आपको उतना अता फरमाएगा तो ये सखावत का महीना है सखावत कीजिए अपने घर वालों पर हाथ खुला रखें इन अल्लाह पाक आपके हाथ और खोल देगा और आपको आपके रिस्क में बरकत अता फरमाएगा ये महीना छठे तरीके से इस तरह से आप मनाएं गोया कि इस महीने को इस तरह गुजारें कि अपने नफ्स का मुहासबा करें अपने आप से सवाल करें अपने आप से बात करें अपने आप को कटेरे में खड़ा करें पूरा साल हो गया और कितने मैंने ज़िंदगी के रमज़ान बीस पच्चीस तीस चालीस पचास रमज़ान गुजार दिए अब तक मैं झूठ क्यों नहीं छोड़ सका अब तक मैं धोखा क्यों दे रहा हूँ अब तक मैं इबादत गुजार क्यों नहीं बन सका अब तक जो है वो मेरे अंदर ये शैतानी औसाफ़ और नफ्स की शरारतें क्यों ऐसी रच बस गई हैं कि मेरे मुँह से गाली निकल जाती है कि मैं गुस्सा नहीं करना छोड़ सका अब तक जो है वो मैं क्यों अल्लाह रब्लिन के खौफ़ से रोना नहीं आता मुझे मैं क्यों ऐसा नहीं बन सका यह अपने आप से सवाल करता रहे पूरे महीने अपने आप का मुहासबा करे थोड़ी सी देर अकेले में बैठ जाए अकेले में बैठ अपने आप से बात करे अपने आप से पूछे इससे पहले कि अल्लाह पूछे इससे पहले कि कोई और पूछे अपने आप से खुद पूछे कि मैं कैसी जिंदगी गुजार रहा हूँ और क्या मुझे ऐसी जिंदगी गुजारनी चाहिए अगर जवाब हाँ आए तो उसको और अच्छा करने की कोशिश करें लेकिन अगर जवाब ना आए तो फिर और कब बेहतर होंगे और कब अच्छा होंगे रमज़ान में भी नहीं हो सके तो क्या पता हमारा ये आखिरी रमज़ान हो पता नहीं हमें अगला साल नसीब भी हो या ना हो इसलिए अपने आप को इस बात का मुहासबा करते हुए पाबंद कर लें कि मैंने बेहतर से बेहतर होते चले जाना है और उसकी आदत रमज़ान में डालनी है तीस दिन के अंदर मैंने अपने आप को ऐसा आदि बना लेना है कि फिर उसका असर मुझ पर पूरा साल नजर आता रहेगा इन शाला इस तरह के बहुत से अच्छे अच्छे काम वो सोचे और इस तरह रमज़ान और मुबारक को गुजारे तो हम इंतजार करते हैं अभी रमज़ान आएगा तो हम देंगे ऐसा भी ना करें ऐसे ही आप गरीबों के लिए जो है वो सौकात लोग इंतजार करते हैं कि गरीबों को भी हम महीना रमज़ान का आएगा तो राशन देंगे ना ना उनको क्या पहले जरूरत नहीं होती पहले ज़रूरत है आप तो नीत रखें अगर ये नीयत रखेंगे कि रमज़ान में ज़्यादा स्वाब होगा स्वाब अल्लाह ने देना है और वो रमज़ान से पहले भी दे सकता है रमान रमज़ान में भी दे सकता है वो चाहे तो रमज़ान में भी ना दे वो चाहे तो रमज़ान से पहले भी सादा से ज्यादा सवाल दे दे तो इसलिए नीयत आपकी कैसी है नीयतों तो पर आमल का दारोमदार है इसलिए अदी सिपाक है तो इसलिए आप ज़रूरतमंद की ज़रूरत का ख्याल करें उसको पहले जरूरत है तो पहले पहुँचाएँ हमने तहफे देने होते हैं तो वो हम जो है वो इंतज़ार करते हैं कि अभी वक्त आएगा तो उसको तोहफा हम ये देंगे या अभी वक्त आएगा ठीक है एक वक्त हर एक चीज़ का एक वक्त होता है लेकिन मदद का किसी की जरूरत पूरी करने का कोई वक्त नहीं होता उसका वक्त वही है जिस वक्त उसको जरूरत है तो उसको उसी वक्त पर दें ताकि उसके दिल से दुआ भी निकले और आपके लिए भी आपका दिल खुश होकर आपको इतमान दिला देख देखा हाँ, देखा देख मैंने हकदार को हक पहुंचा दिया है और ज़कात देने के लिए महीना रमजान का जरूरी नहीं है ज़कात देने के लिए शर्त यह हुआ साल चाहे वो शाबान में पूरा हो जाए शाबान की पहली तारीख को हो, हो जाए या ईद के दिन हो जिस दिन साल पूरा होगा तब आपको जकत देना लाजम होगी तो इसलिए रमज़ान का इंतजार करने की जरूरत नहीं और एडवांस तो जकत दे सकते हैं जैसे नमाज एडवास नहीं पढ़ सकते अभी मशा के वक्त में तो फजल की नमाज में एडवास नहीं पढ़ सकते बल्कि लेकिन जक़ात हम पहले दे सकते हैं पहले से जक़ात दे देंगे तो आपकी जक़ात भी अदा हो जाएगी तो इसलिए इस बात का भी खास ध्यान रखें कि जिस जरूरत मन को खासतौर पर देना है दे दें और अला से दुआ करें अल्लाह पाक कौन सा सहा बताफरमाएगा बस बसावत माल ले आए पंद्रह बीस हज़ार का ले आए फिर बेच दिया दस हज़ार का बेच दिया फिर थोड़े पैसे जमा हो गए और माल ले आए तो इसका अंदाजा नहीं हो पाता कि, कि कितना लाए कितना बेचा और फिर अब जो है वो कितना जमा है कितना बिक गया तो इसका अंदाजा कैसे लगाएं तो इस अहतबार से भी जैसा कि मैंने जिक्र किया अर्ज़ किया कि आपने गालिब गुमान जमाना है यानी आपको ये तो पता होगा ना कि मैं पाँच लाख का माल रोलिंग कर रहा हूँ या एक लाख का या पचास हज़ार का या दो लाख का इतना अंदाजा लगा लें जितना आपका दिमाग कहे कि हाँ इतना तो जो है वो मेरा माल मेरा बिक भी गया है और इतना मेरे पास मौजूद भी है और इतना मैं अभी ले भी सकता हूँ इतना कैश भी हो गया है तो जितना आपका गालिब गुमान आपको जहन कहे कि हाँ इतना तो है तो उसी के हिसाब से आप जकतात अदा करेंगे ये नहीं है कि आपका जहन कहता है एक लाख का माल तो और आप ज़ात अदा करें तीन लाख के माल की ऐसा भी नहीं और ऐसा भी नहीं कि आप पचास की जक़ात अदा करें जितना आपका गालिब गुमान बैठता है जहन कहता है आपका अपना तजर्बा कहता है जाहिर सी बात है कारोबारी आदमी का वैसे ही दिमाग तेज़ होता है तो उसको सारा पता होता है रोलिंग कर करके कारोबार कर करके लोगों से डीलिंग कर करके उसका इतना दिमाग चल जाता है कि उसको पता होता है कि मेरे पास क्या है कितना है कैसा है तो इसलिए वो हिसाब लगाए और उस हिसाब से जकत अदा करें क्योंकि जक़ा अल्लाह का फ़र्ज़ है और इसमें कोताही करने की बजाय इंसान ज़्यादा दे दे अल्लाह की बारे में जितना देगा इन शाला उसके अंदर और बरकत ही अदा फरमाएगा सवाल यह है कि किस किस को ज़क़ात दे सकते हैं किसको नहीं पुराने के अंदर आठ बयान किए गए हैं, रही बात रिश्तेदारों की तो सिर्फ मां बाप को दादा दादी नाना नानी को इनको नहीं दे सकते यानी अपनी असल को और अपनी फ़राह अपनी औलाद यानी बेटा बेटी पोता पोती नवासी नवासी इनको नहीं दे सकते आजू बाजू के जितने भी रिश्तेदार हैं भाई बहन हैं खाला खालू हैं मामू हैं चच्चा हैं पुप्पी हैं इन सबको जक़ात दे सकते हैं अपनी ज़रूरतमंद शादी शुदा बहन भी हो उसको भी ज़कवात दे सकते हैं बस मुस्क होना उसका ज़रूरी है और जो मैंने आठ जिक्र किए मारिक्र किया करीम में जो अल्लाह ताला जल्लाश नमस्वाल्फ़र उलमसा ना मलसाकिन वलामफी कलू भी वफ़ीकौारमीना वफ़ी सभी वब्ली सबील ये मसारिफ़ कुरान करीम में बयान किए गए हैं पारे में सूरह में में अल्लाह ताला ने फरमाया कि फ़करा मसाकीन फ़कीरों को मिसकीनों को अब फकीर की तारीफ क्या है फ़कीर कहते हैं उस शख्स को कि जिसके पास एक दिन का खाना मौजूद हो अगले दिन का खाना ही उसके पास ना हो जैसे उसके पास कल का दिन का खाना हो तीन दिन का तीन टाइम का या दो टाइम का या एक टाइम का जितना भी कल का उसके पास खाना है परसों का उसके पास कुछ नहीं है तो वो फ़कीर वो कहलाता है और मिसकीन वो कहलाता है जिसके पास तो बस अभी तो उसने खा लिया उसको अभी अगले टाइम का भी नहीं पता दिन तो क्या अगले टाइम का भी उसके पास खाना ना हो तो उसको मिसकीन कहते हैं तो मिसकीन को दे सकते हैं फ़कीर को दे सकते हैं ठीक है कर्ज दार भी हो अगर तो उसको भी दे सकते हैं अल्लाह की राह में भी जैसे मदरसे चलते हैं मुसाफिर तालब इल होते हैं दीन के उनको भी दे सकते हैं पाँचवें नंबर पर मुसाफिर को भी ज़कवात दी जा सकती है इसी तरीके से जो भी मुस्तक हो यानी वो ज़क़ात का देने का अहल ना हो बल्कि लेने का अहल हो मुस्तक हो बस अवकात ऐसा होता है कि वो मालिक के निसाब नहीं होता तो इस सूरत में उस पर जो है वो ज़क़ात वो ले भी सकता है तो यानी जो शख्स मालिक के निसाब नहीं है तो जरूरी नहीं है कि वो फ़कीर हो या मस्किन हो तो ही वो ज़क़ात लेगा अगर वो मालिक के निसाब नहीं है तब भी वो ज़क़ात ले सकता है यानी मिसाल के तौर पर किसी की सैलरी है पंद्रह हज़ार बीस हज़ार पच्चीस हजार तीस हज़ार पचास हज़ार लेकिन सैलरी आती है और उसका पूरा महीना वो सैलरी पूरी हो जाती है आखिरी एक दो दिन में तो बल्कि उसको मांगने की जरूरत पड़ जाती है तो ऐसे शख्स को भी आप नहीं है ना सोचें इसकी तनख्वाह तो पचास हज़ार है जी नहीं उधर जो आठ बच्चे उसके हैं वो उसके बाद जितना खर्चा करता है वो तो उसके पास तो महीने के बाद वो पचास हज़ार में भी कुछ नहीं बचता तो उस शख्स को भी आप ज़कत दे सकते हैं वो भी ज़कत ले सकता है क्योंकि उसके पास और कुछ नहीं है क्योंकि ना उसके पास सोना है ना चांदी है तो यूँ भी वो जकत का मुस्क हो सकता है तो उसके बाद एक दिन का खाना तो होता है दो दिन का तो होता है लेकिन वो मालिक के निसब नहीं है क्योंकि मालिक के निसब बनने के लिए उसको कम अकम साढ़े बावन तोले चांदी की कीमत चाहिए जो आज के हिसाब के से तकरीबन जो है वो छब्बीस सौ मैंने सुना तोला है चांदी तो यूँ जो है वो तकरीबन सवा लाख से ऊपर जाकर चांदी चाँदी बनती है साढ़े बावन तोला चांदी तो जिसके पास सवा लाख कट्ठा ही नहीं है जमा ही नहीं है तो वो भी जो है वो मुस्क के ज़क़ात है इस तरह ऐसों को जक़ात दीजिए ताकि आपकी ज़क़त अदा हो जाए कमेटी जिसको हम जो है वो बी सी भी कहते हैं उस पर जकवात का क्या हुक्म है इस एतबार से देखिए देख लिया जाए कि अगर मिसाल के तौर तो पर पाँच लाख रुपए की कमेटी है हर महीने ये दस हज़ार रुपये भरता है और इसने दस कमेटियाँ भरी हैं एक लाख रुपए जमा करा चुका है ये और अभी इसने कमेटी ली भी नहीं है तो चूंकि अभी इसने ली नहीं है दी है तो इसने गोया कि एक लाख रुपये दे रखा है तो इसका ये एक लाख रुपये अदा हो गया है इस एक लाख रुपये पर यह जक़त अदा करेगा जबकि ये इसके अलावा भी माली के निशाब हो तो ये उसमें शामिल कर लेगा इस एक लाख रुपये को क्योंकि ये इसकी जमा हो गए हैं उसके ऊपर उस हिसाब से जकत दे देगा और अगर ये ले चुका है मिसाल के तौर पर भरे तो एक लाख हैं ले है, लेकिन ले पाँच लाख चुका है तो एक लाख माइनस कर देगा बाकी चार लाख गोया कि इसने देने हैं तो अब ये चार लाख का गोया कि मकरूज है तो ये चार लाख जो है वो अपने माइनस कर देगा दूसरे माल में से यानी अगर इसके ऊपर कोई और ज्कत है इसके ऊपर और कोई माल है मिसाल के तौर पर बीस लाख रुपये इसके पास मौजूद हैं तो उस बीस लाख में से ये चार लाख जो इसने देने हैं ये हटा देगा बाकी सोलह लाख का हिसाब लगाएगा और उसकी जिक्त अदा करेगा माकदा सुनते हैं और गैर मौका सुनते हैं क्या हैं इनमें क्या फ़र्क है और इनको अदा करने का क्या तरीका है इसका जवाब यह है सुनत मौका जिस पर आप अलैहि वसल्लम ने मुवाजबत फरमाई हमेश की फरमाई हमेशा अदा की जैसे फजर की दो सुनतों की तो ताक़ीद भी फरमाई ना सिर्फ पढ़ी बल्कि पढ़ने का कहा भी तो उसकी ज़्यादा ताक़ीद है जहर की पहली चार सुन्नतें और जहर के बाद की दो सुनतें ऐसे ही ईशा के बाद की दो सुनते हैं मगरब के बाद की दो सुनत फर्जों के बाद तो ये सारी सुनते मौकदा हैं इन पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेश की फरमाई और फजर पर जिसमें मैंने जिक्र किया कि, कि ताकीद पढ़ने की भी ताकीद फरमाई इसके अलावा जो गैर मुक्द हैं वो सिर्फ और सिर्फ आठ सुन्नतें हैं चार फर्जों से असर के चार फर्जों से पहले वाली चार सुनतें और इशा के चार फर्जों से पहले वाली चार सुनतें ये आठ सुनतें जो है गैर मुददा हैं ये कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अदा फरमा ली और कभी छोड़ भी दी तो इसलिए जो है वो ये गैर मुआदा कहलाती हैं इनको अदा करने का तरीका यही है कि गैर गैरुआ के अंदर आप हर दो रकत पूरी पूरी पढ़ेंगे जैसे असर की चार सुनते पढ़ रहे हैं तो पहले सना शुरू की दूसरी रकत में बैठे अत्याद पूरी पढ़ेंगे शरीफ भी पूरा पढ़ेंगे दुआ भी पूरी पढ़ेंगे सिर्फ सलाम नहीं फेरेंगे और फिर तीसरी रकत में खड़े होंगे तो सना से शुरू करेंगे तो इस तरह ये यह दौर गोया कि आपने पूरी पढ़ ली सिर्फ सलाम नहीं फेरा और फिर जो है खड़े होकर बाकी दो सुनतें यानी बाकी दो बाकीकतें पढ़ लेंगे तो यूँ चारतें इस तरह पढ़नी है ऐसी ईशा की चार सुनतें कि उसको भी जो है वो हर दो दोरकत के बाद पूरा पूरा तैयार पढ़ के सिर्फ सलाम नहीं फेरना बाकी सब उसी तरह नमाज़ पढ़नी है पूरी पूरी तो ये सुनत गैर मौकदा यूँ पढ़ी जाती है जबकि इसके अलावा जो मौकता है उसमें यह है कि आप दो सनत के बाद सिर्फ पढ़कर शरीफ पढ़े बगैर आप खड़े हो जाएंगे और खड़े होकर सना नहीं पढ़ेंगे बल्कि सर फातेह से शुरू करेंगे और फिर अपनी नमाज को मुकम्मल कर लेंगे हमने जो कुछ सीखा इसे दूसरों तक पहुँचाने की तोफ़ी क़ा फरमाए